एक दिन जंगल के किनारे बंदर पेड़ पर बैठा आम खा रहा था। नीचे मगरमच्छ ने सोचा, काश मुझे भी आम मिल जाए। मगरमच्छ ने चालाकी से कहा, अरे दोस्त, नीचे आओ, मैं तुम्हें नदी पार करवा दूंगा, जहां और भी मीठे आम हैं। बंदर हंसकर बोला, पहले तो मुंह खोलो, मैं देख लूं तुम्हारे दांत आम खाने लायक हैं या बस डराने लायक। मगरमच्छ ने मुंह खोला तो बंदर ने ऊपर से एक बड़ा आम सीधा उसके मुंह में फेंक दिया। मगरमच्छ चबाता रहा और बंदर हंसता रहा। दोनों का दिन मजेदार बन गया।